Go. बर्तमान बड़ खबर जहाँकि आसूची बड़ वर्षा पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना चाषी बड़ खबर बंगोपसागर पुणी लघुचाप 16 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं हाई अलर्ट जारी कला पाणीपाग विभाग तेज जाना क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल में नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिथा तेज ओडिशा रे बढ़िबो वर्षार परिमाण राज्य में मौसुमी सक्रिय रही बेले आगक आसूची आउ एक बड़ लघुचाप एने भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर पूर्वानुमान बेले प्रबल वर्षा होगा नहीं पूर्वानुमान तेज आसंता काली राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा बढ़िबो आज किसी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो सेपटे सर्वोच्च जंत्री कहते महानदी उपरमुंडे वर्षा लगी रही बन्या स्थिति ना आउ 3 ରୁ 4 दिन जदि वर्षा हुए तेज पदक्षेप नियाजिबो तेज राज्य में सक्रिय मौसुमी चाप रेखा फल बढ़ वर्षार विस्तृति आसंता काली वर्षा बढ़ा नहीं आकलन करिछि पाणीपाग विभाग आसंता 24 घंटे राज्यर अधिकांश जिले में वर्षा होबार संभावना रही किसी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं आकलन करिछि पाणीपाग विभाग तेज पाणीपाग विभाग कहिछि यार प्रभाव में आगामी 24 घंटे उत्तर और पश्चिम ओडिशार किछि जिले में भारी वर्षा होई पारे तेज 16 जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग से 16 जिला हेउचंती पुरी जगतसिंहपुर गंजाम गजपति रायगड़ा कलाहांडी कंधमाल नवरंगपुर खोर्धा नयगढ़ सुंदरगढ़ मयूरभंज केन्दुझर कटक बरगढ़ झारसुगुड़ा तेज यही 16 जिले में प्रबल वर्षा नहीं येलो अलर्ट जारी किसी जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी या सहित अनेक स्थान में हल्का मध्यम धरण वर्षा नहीं पूर्वानुमान तेज आसंता काली मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नवरंगपुर कलाहांडी रायगड़ा और कोरापुट में प्रबल वर्षा नहीं येलो अलर्ट जारी आसंता 10 तारिख जाए वर्षा लगी रही आकलन करिछि पाणीपाग विभाग सबुठार बड़ कथा होउछि आगक बंगोपसागर आउ एक लघुचाप सृष्टि होवार संभावना रही जहाँफल राज्य में बढ़ वर्षार परिमाण विशेषकर उपकूल जिलागुड़िक वर्षार विस्तृति बढ़िपे किंतु आश्चर्यजनक कथा होउछि राज्य में एत परिमाण वर्षा हो जून मासरू एवं सुधा राज्य में 11% नियंटिया वर्षा रेकर्ड होइछि आगक बंगोपसागर घूर्णिबलय सृष्टि होवा संभावना जाहिर करिछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र फल आगक वर्षा बढ़िबार संभावना रही कहते आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती अन्यपटे सोमवार राजधानी भुवनेश्वर अति प्रबल वर्षा होइछि प्रबल वर्षा कारण भुवनेश्वर में बन्या परिस्थिति सृष्टि होता इस्कन मंदिर आगे बुड़ी जाइथिला कार बाइक प्राय 30 मिनिट धरी प्रबल वर्षा होगा कारण विभिन्न स्थान में जलबंदी परिस्थिति देखा मिलता तेज प्राय 1.5 घंटा धरी विभिन्न स्थान में पानी जमी रही यातायात बाधाप्राप्त होता असराय वर्षा बुड़ीगला राजधानी इस्कन मंदिर सामना बलांगीर मालकानगिरी और सोनपुर आसीथिबा दंपति इस्कन आसी ठाकुर दर्शन कले प्रसाद खाइबा भितर हठात आसिला वर्षा बुड़ीगला कार दंपति भक्त कहले भुवनेश्वर एभली बन्या हुए आमे जानि नथिलु स्मार्ट सिटी बुड़े आउ कार भासे यह आमे पई प्रथम अनुभूति एबे आम कार बुड़ीगला करिबु कोन किभली जीवु मालकानगिरी रे एभली पानी हुएनी